हेलो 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो, क्लियर आवाज़ है? इसकी जो आवाज़ की क्वालिटी है वो ऐसे ही है जैसे आप जो है ना वो डीजे मिक्सर वो आप यूज़ कर रहे हैं। बेहतरीन जो है आवाज़ की क्वालिटी है। ये इसमें ट्रबल है। हेलो हेलो चेक। हेलो हेलो वन टू। हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम। महफिल के लिए बेहतरीन जो है वो साउंड बॉक्स है। इसमें 12 इंच का स्पीकर लगा हुआ है और अच्छी क्वालिटी की जो है ना इसमें पावर सर्किट लगा हुआ है। इसकी जो क्वालिटी ऐसे ही है जैसे आप डीजे मिक्सर आप चलाते हैं, इस्तेमाल करते हैं, रेंट पे भी लेके अगर आप डीजे मिक्सर इस्तेमाल करते हैं ना, उसकी जो नाद की क्वालिटी होती है ना, आवाज़ की क्वालिटी होती है, ऐसे ही इस बॉक्स की जो है ना वो क्वालिटी है। मैं आपको माइक के ऊपर भी इसका रिजल्ट चेक करवाता हूँ। इसमें जो इफेक्ट वाला कार्ड लगा हुआ है ना वो बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का लगा हुआ है। आप इसके इफेक्ट के सारे वॉल्यूम भी अगर आप खोल दें, इस्तेमाल करें आप, तो किसी भी किस्म का शोर, हमिंग वगैरह जो है ना इस बॉक्स में आपको नहीं मिलेगी। इसमें अगर आप डायरेक्ट मोबाइल लगा के रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं, अपनी वीडियो रिकॉर्डिंग, ये अभी भी मैं डायरेक्ट मोबाइल लगा के रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। आप डायरेक्ट मोबाइल लगा के आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। आप नाद पढ़ते हैं तो आप बेहतरीन क्वालिटी में प्रोफेशनल तरीके से जो है ना आप अपनी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। अगर आप मेमोरी कार्ड लगा के रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो वो भी इसमें ऑप्शन है। इसके ऊपर आप 3 माइक जो है वो एक साथ चला सकते हैं। बेस और ट्रबल जो है इसकी, वो हर चैनल की जो है वो अलग-अलग है। 3 चैनल है, तीनों चैनल की जो है ना वो बेस और ट्रबल अलग-अलग है और इफेक्ट का जो वॉल्यूम है वो भी अलग-अलग है। अब मैं आपको माइक के ऊपर जो है ना इसकी क्वालिटी चेक करवाता हूँ। इसमें ब्लूटूथ MP3 लगी हुई है। अगर आप ना सुनना चाहते हैं अपना, इजीली जो है ना आप अपना मोबाइल अटैच कर सकते हैं इसके साथ। मैं आपको माइक के ऊपर जो है इसकी क्वालिटी चेक करवाता हूँ। इसके ऊपर आप 3 माइक जो है वो एक साथ चला सकते हैं। बेहतरीन जो है महफिल के लिए बेहतरीन साउंड बॉक्स है। इसमें हर माइक के साथ जो है ना वो बेस, ट्रबल और इफेक्ट अलग-अलग है। मैं आपको जो है ना माइक की इसकी क्वालिटी भी चेक करवाता हूँ। इसमें अगर ऑप्शन है कि अगर आप मेमोरी कार्ड लगा के रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। अगर आप डायरेक्ट मोबाइल लगा के रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं, अपना मोबाइल अटैच करके वीडियो रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो वो भी आप सिग्नल के थ्रू रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। उसका फ़ायदा ये है कि कोई भी बाहर जो भी शोर हो पंखे का या कोई भी डिस्टॉर्शन वगैरह जो है ना वो आपकी रिकॉर्डिंग में नहीं आएगी। महफिल के लिए बेहतरीन जो है ये साउंड बॉक्स है। इसके अंदर जो है वो 12 इंच का एक स्पीकर लगा हुआ है और आप एक और जो है ना वो एक्स्ट्रा स्पीकर 12 इंच का इसके साथ अटैच कर सकते हैं। हर माइक में जो है वो इफेक्ट भी लगा है। आप इसके इको, रिपीट, डिले सारे वॉल्यूम भी खोल दें आप, किसी भी किस्म का कोई शोर नहीं होगा और कोई हमिंग वगैरह नहीं आएगी आवाज़ में। बेहतरीन साउंड की क्वालिटी है। ऐसे ही है जैसे आप प्रोफेशनल जो मिक्सर होता है, डीजे मिक्सर, वो आप यूज़ कर रहे हैं। इसकी क्वालिटी बिल्कुल सेम टू सेम ऐसे ही है। बेहतरीन जो है वो आवाज़ की क्वालिटी है। मैं आपको इस माइक लगा के और डायरेक्ट मोबाइल के साथ चार्ज रिकॉर्डिंग करके जो है वो आपको दिखाता हूँ। अगर आप मेमोरी कार्ड के साथ रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। 12 इंच का इसके अंदर स्पीकर लगा हुआ है। मैं आपको इसकी जो है ना वो फ्रंट साइड वो भी दिखाता हूँ। हेलो हेलो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो, अभी मैं चैनल वन में मैं माइक लगाया है और इसका जो इफेक्ट है ना
हेलो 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 चेक हेलो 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 अल्लाह हेलो इसका जो इफेक्ट है ना, अभी सिर्फ हाफ वॉल्यूम जो है वो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ इसके। हेलो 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो क्लियर आवाज़ है? इसकी जो आवाज़ की क्वालिटी है वो ऐसे ही है जैसे आप जो है ना वो डीजे मिक्सर वो आप यूज़ कर रहे हैं। बेहतरीन जो है आवाज़ की क्वालिटी है। ये इसमें ट्रबल है। हेलो हेलो चेक हेलो हेलो 1 2 हेलो हेलो चेक हेलो। ऐसे ही हर चैनल 3 माइक जो है आप इसके साथ लगा सकते हैं। हर माइक की जो है ना वो सेटिंग लेता है, बेस भी लेता है, ट्रबल भी लेता है और अफेक्ट भी लेता है। अगर आप 2 माइक के अंदर आपको अफेक्ट चाहिए और एक माइक में आप सिंपल सादा आवाज़ चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। हेलो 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 अल्लाह हेलो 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो हेलो हेलो। ये अभी स्पीकर के पास हूँ, जैसे ही थोड़ा सा फासला हो जाएगा, अभी सिर्फ हाफ वॉल्यूम जो है मैं इसके इस्तेमाल कर रहा हूँ। जैसे ही थोड़ा सा फासला हो जाएगा माइक का स्पीकर से तो इसकी जो क्वालिटी है वो और बेहतर हो जाएगी। इसमें आप डायरेक्ट मोबाइल लगा के रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। अगर आप मेमोरी कार्ड लगा के रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। हेलो 1 2 3 हेलो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो 1 2 3 हेलो। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। शुक्रिया।